नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर बप्पा भौमिक मेरे यूट्यूब चैनल में आपका फिर से स्वागत करता हूं। आइए आज जानकारी हासिल करते हैं कोल्ड एंड कॉफ और कोराइजा। ये यूँ तो बच्चों को लगभग हर महीने में या हर दूसरे महीने में कोल्ड का प्रॉब्लम रहता है। किसी को सर्दी हो जाए, किसी को खांसी हो जाए, तो इससे कैसे बचे रहें और साथ ही इसका होम्योपैथिक बायोकेमिक क्या ट्रीटमेंट है, इसके बारे में भी बताऊंगा। सबसे पहले तो अपने बच्चे को आप अगर हो सके डेली कम से कम 50 से 100 ml वार्म वाटर सुबह खाली पेट दीजिए। इससे उसका बॉडी का जो वाटर बैलेंस है वो भी मेंटेन रहेगा और वार्म वाटर सेहत के लिए बहुत ही फायदेमंद रहती है। ये खुद भी लें और अपने छोटे बच्चों को भी ज़रूर दें। साथ ही साथ अगर घर में तुलसी का पेड़ है, यूँ तो घर में तुलसी का पेड़ आम बात है, लगभग हर घर में पाया जाता है तुलसी का पेड़। इसके मेडिसिनल बहुत सारे इफेक्ट हैं। आप ये तुलसी आयुर्वेद में जैसे बोला जाता है मृत संजीवनी इसको कहा जाता है, वैसे ही आप इसको इस्तेमाल करें। एक और बच्चे को कम से कम 2 पत्ता सुबह आप दे दें, वो चबा के ले लेगा। अगर ऐसा खाना नहीं चाहे तो उसको शहद के साथ भी दे सकते हैं आप। इससे उसका इम्यूनिटी बिल्डअप होगा। और साथ ही साथ सीजनल जो फल रहता है, जैसे मैंगो के सीजन में मैंगो, उसके बाद जो विंटर सीजन में जो आपको ऑरेंज मिलता है, मौसमी मिलता है, ये सब सेब के सीजन में सेब तो 12 महीने इंडिया में मिलता है। सीजनल फल जरूर दें। बच्चों लोग को फल देने से उसका इम्यूनिटी बढ़ता है, विटामिन सी बहुत हद तक मिल जाता है उनको। इससे सर्दी खांसी का प्रॉब्लम उनको झट से नहीं लगता। तो आइए देखते हैं होम्योपैथी और बायोकेमिक में इसके क्या क्या दवाइयाँ हैं इस बारे में। तो विल्मर्स वाइब इंडिया की एक बहुत ही अच्छी दवाई है निशिकाइंड। ये एक ग्लोबल्स फॉर्म में आती है, ये लिक्विड नहीं है। आपको मैं खोल के दिखाता हूँ। देखिए छोटा छोटा दाना नज़र आ रहा है आपको, छोटा छोटा दाना। जैसे ग्लोबल्स हम लोग बना के देते हैं डिस्पेंसरी में, वैसे ही सेम ये बना हुआ है। ये 4 गोली छोटे बच्चे को दिन में 3 टाइम दे, कंटिन्यू 3 महीना। जिसको बार बार टेंडेंसी है सर्दी खांसी लगने का, वो धीरे धीरे कम हो जाएगा और बाद में सर्दी खांसी होने से भी साल में 1 आध बार हो सकता है, वो नॉर्मल है। लेकिन हर महीने हर दूसरे महीने में अगर किसी को सर्दी खांसी हो तो उसका ग्रोथ में प्रॉब्लम हो जाता है। तो ये है विल्मर्स वाइब की निशिकाइंड। और साथ ही साथ जो एक बायोकेमिक टैबलेट आती है, ये है बायो कॉम्बिनेशन नंबर 5 कोराइजा की। ये मेरे हाथ में बीजेन फार्मास्यूटिकल्स की है। आप कोई भी अच्छी कंपनी के ले सकते हैं। इसको लेने का डोज है 2 गोली, छोटा छोटा गोली आता है बाइक में। 2 गोली दिन में 4 टाइम चूस के थोड़ा गुनगुना पानी मुंह में दे दे। कोराइजा देख लिया, जुकाम लिखा हुआ है नीचे। 2 टैबलेट दिन में 4 टाइम। ये बायोकेमिक टैबलेट कुछ होम्योपैथिक जो बायोकेमिक जो दवाइयाँ होती है, ये होम्योपैथिक की साथ में हम लोग देते हैं। यूँ तो ये होम्योपैथी के अंडर है, लेकिन इसका जो रिजल्ट है कुछ होम्योपैथिक दवाई से भी ज़्यादा फास्ट है। इसीलिए एक्यूट केस में आप बायोकेमिक बहुत इफेक्टिव होती है, इसलिए ज़रूर रखें। छोटे बच्चे के लिए तो बहुत ही कारगर है। इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा है। इसमें दवाई मिला हुआ रहता है पहले से, इसलिए मिलाना की ज़रूरत नहीं है। अब दे आराम से काम करेगी। इसको भी कंटिन्यू 3 महीना तक इस्तेमाल करें। ये भी बहुत ही इफेक्टिव है सर्दी खांसी और बुखार के लिए। तो ये 2 दवाई जो है मैंने बताया, निशिकाइंड विल्मर्स वाइब इंडिया की और बीजेंस की कोराइजा। तो ये तो आपको कोई भी कंपनी अच्छी कंपनी में मिल जाएगी, SBL, वैक्सन, लॉर्ड्स, उसके बाद विजियल, किसी भी अच्छी कंपनी की आपको मिल जाएगी। ये 2 टैबलेट दिन में 4 टाइम खिलाएं। और जो मैंने पहले बताया तुलसी पत्ता का सेवन जरूर करवाएं इसको, और गर्म पानी हो सके तो जरूर दें। और अगर कोई बच्चा भीग जाए पानी में, क्योंकि रेनी सीजन है, वो भीग सकता है, भीग जाए या घर में 3-4 बार वो नहा ले, पानी से खेल ले, तो आप रस्टॉक्स और नेट्रम सल्फ, रस्टॉक्स 30 और नेट्रम सल्फ 6x टैबलेट, रस्टॉक्स 30 और नेट्रम सल्फ 6x टैबलेट जरूर रखें। इसका डोज मैंने पहले भी बताया है रेनी सीजन के मेडिसिन में। नहीं तो आप कमेंट भी कर सकते हैं, मैं आपको बता दूंगा, और ये जानकारी मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। तो ये था मेरा कोल्ड एंड कॉफ के लिए जो सीजनल अभी चल रहा है। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। और अभी तक अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, अगर न्यू व्यूअर है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, डॉक्टर बप्पा भौमिक। साथ ही साथ एक बेल आइकॉन आएगा, उसको भी दबा दें। इससे मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगा। टाइम टू टाइम जो मैं वीडियो डालते रहता हूँ
वो आपको नोटिफिकेशन खुद ब खुद चला जाएगा। और साथ ही साथ शेयर और लाइक जरूर करें, इससे और भी लोग होम्योपैथी के बारे में, बायोकेमिक के बारे में जान पाएंगे। और बहुत ही अच्छे क्वालिटी के मेडिसिन होम्योपैथी में बनते हैं, बहुत ही किफ़ायती हैं, दूसरे पैथी से तो बहुत ही सस्ती। और सबसे बड़ी बात है, इसमें कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है, आप इजीली आप टेक कर सकते हैं इस दवाई को, और लेने में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये आप शेयर कीजिए इसीलिए ज़्यादा से ज़्यादा आदमी को। तो आज तक के लिए इतना ही, और अपना बहुत ख्याल रखें, खासकर बच्चों का तो बहुत ही ख्याल रखें, क्योंकि वो देश का भविष्य है, हमारे बाद वही देश को संभालेंगे। तो आज तक के लिए इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।